अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। आज हम आपके लिए एक और वीडियो लेके आए हैं। ये बहुत ही बेहतरीन सर्दी टोटका है खांसी के लिए, क्योंकि सर्दियों में अक्सर जो है गला ख़राब खांसी हो जाती है। तो ये बहुत ही आजमुदा नुस्खा है, तो ज़रूर आजमाइएगा। उसके लिए सबसे पहले हम ले लेंगे एक अंडे की जर्दी। देसी अंडा होना चाहिए। देसी अंडे की जर्दी को अलग करेंगे। इसमें फिर हम मिलाएंगे 2 चम्मच शहद, आधे टीस्पून हल्दी ले लेंगे, और इसके अलावा इसमें जाएंगी थोड़ी सी काली मिर्चें। अब इन सब चीज़ों को आप अच्छे से मिक्स कर लें, यकजां कर लें, मिक्स कर लें अच्छे से। ये बहुत ही बेहतरीन होता है सर्दियों में खांसी के लिए। इससे बहुत जल्दी आराम आ जाता है। बहुत इफ़ेक्टिव नुस्खा है ये। रात को सोते टाइम लेना है, और उसके बाद खाना पीना कुछ नहीं है, ये बिल्कुल एंड पे लेना है।